तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो मेरे पास में दो पीसी है, एक एमपी का है और एक बिहार का है। और दोनों ही पीसी सेम ही है। 14600 के प्रोसेसर लगा हुआ है, 16 GB DDR5 रैम लगा हुआ है और 120 mm का कूलर लगा है, 500 GB का NVMe लगा है, गीगाबाइट का मदरबोर्ड, गीगाबाइट का ही पावर सप्लाई लगा हुआ है जो कि 550 वाट का है। और इस पीसी का जो है एक का कॉस्ट पड़ता है 58,700 रुपये। और आप देख सकते हो दोनों ही पीसी रेंडिंग टाइम है 1 घंटे का इसका 5 मिनट 30 सेकेंड, जिसके ऊपर में कलर ग्रेड वगैरह किया हुआ है, ट्रांजिशन लगा हुआ है। अभी आप एक पीसी चलते हुए भी देख सकते हो, इसी पे हमने अभी टेस्टिंग की है। 58,700 रुपये का ये पीसी है। तो जिस भाई को भी चाहिए फटाफट मेरे को कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो और ये पीसी अपना बुक करा सकते हो।